दो गुनाह ऐसे हैं जिनकी सजा दुनिया में शुरू हो जाती है, मौत के बाद वो अलग है। एक माँ बाप को दुख देना, उनकी नाफरमानी करना इस दर्जे की कि वो दुखी हो जाएं, और एक जुल्म करना, ये दो चीजें अल्लाह ताला यहीं से शुरू कर देता है हिसाब किताब। तो हम सब मिलकर अपने मुल्क को जुल्म से पाक करें, झूठ से पाक करें। तो मेरे अजीजों, अल्लाह की बारगाह में एक दफा तौबा करना सब गुनाहों को साफ कर देता है।